घोड़े को सर्दी खांसी की प्रॉब्लम हो गई है तो क्या इलाज करें। सभी अश्वपालक मित्रों ज़रूर देखें। हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आज की वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं राधा के बारे में। राधा 2-3 दिन से कुछ चिड़चिड़ा सी हो गई है, उसे सर्दी खांसी की प्रॉब्लम हो गई है। आज हम कुछ मेडिसिन लाए हैं। मेडिसिन में हम आज मेलोनेक्स लाए हैं, 100 ml वाला इंजेक्शन है, और कैडिस्टिन लाए हैं 100 ml वाला। और एंटीबायोटिक में आज इंजेक्शन था नहीं तो हम टेबलेट लेके आए हैं, बोलस वाली एमोक्सिरम 1.5 ग्राम वाले लेके आए हैं। हम तीन खिलाने वाले हैं, फिर हम इंजेक्शन अभी दे देते हैं, बाद में खिला देंगे। अभी 20 ml वाली मेलोनेक्स और कैडिस्टिन दोनों 20 ml भर के तैयार रेडी कर दिया। ये दोनों इंजेक्शन बोलस में भी पाए जाते हैं। हम अभी राधा को लगा देते हैं इंजेक्शन। ज़्यादातर घोड़ों में अभी बारिश के टाइम में ऐसी बीमारी पाई जाती है, सर्दी रहती है, खांसी रहती है, हल्का सा बुखार रहता है। तो सभी पशुपालक भाइयों से ये जानकारी के लिए वीडियो है, तो जल्दी से जल्दी ट्रीटमेंट करें, जल्दी से जल्दी इलाज करें और अपने पशु को जल्दी से जल्दी ठीक करें मित्रों। तो ये था हमारा आज का वीडियो सर्दी खांसी के इलाज के लिए। और हम अभी आपको दिखाने वाले हैं एक टेबलेट, पानाक्योर है, मतलब देसी भाषा में बोला जाए तो क्यूमिना का टेबलेट है। तो पानाक्योर 3 ग्राम का यूज़ किया है मित्रों। तो 6 महीने में अपने घोड़े को एक बार ज़रूर खिलानी चाहिए मित्रों। बड़े घोड़ों को 3 ग्राम वाली पानाक्योर और छोटे बच्चे और बच्चियों के लिए 1.5 ग्राम वाली टेबलेट मतलब बोलस खिलानी चाहिए। और घोड़ों के बारे में ऐसी ज़्यादातर जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें